नमस्कार दोस्तों, उत्तराखंड प्रॉपर्टी में आप सभी लोगों का स्वागत है। ये सामने जो आप लोग जमीन देख रहे हैं लिंक रोड से लगते हुए, ये 1.75 बीघा यानी कि 1.25 बीघा जमीन है अवेलेबल सेल के लिए। ये सामने रास्ता आता है, ऐसे करके अगर आप लोग इस रास्ते से जाओगे तो सीधे आप लोग 4 किलोमीटर पे कालाढूंगी मार्केट पे पहुंच जाओगे। ये सामने है कालाढूंगी मार्केट, कॉर्बेट रेंज से लगते हुए प्रॉपर्टी रहने वाली है। हल्द्वानी अगर हम लोग यहाँ से इसी रोड से ऐसे करके आएंगे तो लगभग आप लोग 12 किलोमीटर पे हल्द्वानी के आम्रपाली कॉलेज पे पहुंच जाएंगे। हल्द्वानी बस स्टेशन की दूरी यहाँ पर से लगभग 24 किलोमीटर रहेगी। नैनीताल लगभग 44 किलोमीटर रहेगा। रामनगर की दूरी लगभग 34 किलोमीटर रहेगी। आसपास आप लोग चेक करो, बहुत प्यारी प्यारी प्रॉपर्टीज हैं। तो यहीं पर आप लोगों के लिए लिंक रोड से लगते हुए ये जमीन रहने वाली है। तो बहुत प्यारी प्रॉपर्टी है, देर मत करना, तुरंत उत्तराखंड प्रॉपर्टी.in के ऑफिस के नंबर पे संपर्क कर लेना अगर आप लोग इस प्रॉपर्टी को फिजिकली विजिट करना चाहते हैं। थैंक यू।